अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब ठीक होंगे? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज तो माशाल्लाह मौसम भी एकदम ठीक है। कभी ज़्यादा सूरज हो जाता है और कभी इस तरह का बादल आ जाता है। ये मुर्गी तो भी कुछ ही दिनों में क्लुक हो जाएगी। तो उन्हें फिर से पानी पे गिराया। मैं थोड़ी देर बाद इसको पानी वगैरह भी डालता हूँ। इसने भी पानी ख़त्म किया है और जवे को भी देखो, सुल्तान ने भी पानी ख़त्म किया है। और यहाँ पे मैंने परिंदों के लिए पानी रखा है। इसमें तो अभी बहुत पानी है, लेकिन ये भी चेंज करूँगा। और यहाँ पे मैंने दाना डाला है चिड़िया और परिंदों के लिए। और दोस्तों माशाल्लाह मौसम बहुत अच्छा है, ये भी बहुत मस्ती में है। और इसका जो ये वाला पैर है, ये मैंने दोस्त को दिया था, तो इसने इसको लड़ाया था, तो इसके पैर में जख्म भी बन गया है। ये देखो पैर सूज हुआ है। और माशाल्लाह ये तो बिल्कुल ठीक है। वाइट वाला मुर्गा हमारा किंग मुर्गा जो है। और दोस्तों कमेंट में बताना कि इस मुर्गी का क्या नाम रखे। अब इस वाली मुर्गी का भी नाम बता। ये तो किंग है, ये वाइट वाला मुर्गा, और ये सुल्तान है। अब इस वाले मुर्गे का नाम भी बताना, कमेंट में लाजमी बताना। और दोस्तों मैं इन सबको पानी डाल दूँ, फिर आप दोस्तों से मिलता हूँ। तो दोस्तों के जिसको भी मैंने पानी लगाया और इनको भी पानी रख दिया, सबको यहाँ पे पानी लगाया और सूरज भी निकल गया। इन सबको पानी भी रख लिया और यहाँ पे पानी भी लगाए थे। और हवा भी ठंडी ठंडी चल रही है, तो इससे इनको गर्मी नहीं लगेगी। और दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को पसंद होगा। अगर पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब लाजमी करें। अल्लाह हाफिज़।